हेलो दोस्तों, आज के ज़माने में 3D प्रिंटर से क्या कुछ नहीं किया जा सकता। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि कोई 3D प्रिंटर से गाड़ी बना सकता है? अभी हाल ही में ही एक बाप बेटा ने 3D प्रिंटर से पूरी लैम्बोर्गिनी को डिज़ाइन करा और उन्होंने पूरा लैम्बोर्गिनी का सेम डिज़ाइन करके 3D प्रिंटर से बाहर उसका बिल्कुल सेम कर दिया। लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो लैम्बोर्गिनी के अंदर का इंजन पूरा खरीद सके। तो यही चीज़ देख के उन्होंने दूसरी गाड़ी का इंजन उसमें लगा दिया। और जब यही बात लैम्बोर्गिनी वाली कंपनी को पता चला, तो इन्होंने उस बाप बेटा को फ्री में इंजन दिए और